एक हवाई जहाज कई दिनों तक एयरपोर्ट पर खड़ा था। एक बड़ा कबूतर आकर उस पर अपना घोंसला बना लेता है। फिर वह उसमें अंडे देता है। कुछ ही दिनों में उन अंडों से छोटे छोटे चूजे निकल आते हैं। कबूतर बहुत खुश था। एक दिन कबूतर दाने लेने चला जाता है। तभी अचानक हवाई जहाज चल पड़ता है और बहुत दूर चला जाता है। जब कबूतर वापस आता है तो देखता है कि हवाई जहाज वहां नहीं है। कबूतर अपने बच्चों को हर जगह ढूंढता है। उदास कबूतर एक पेड़ पर बैठा था। तभी हवाई जहाज फिर से उसी एयरपोर्ट पर लौट आता है। कबूतर खुश हो जाता है। फिर कबूतर पेड़ पर ही अपना घोंसला बना लेता है। फिर कबूतर रोने लगता है क्योंकि उसने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था।